अस्सलाम वालेकुम तमाम लोग कैसे हैं। आज हम दाबी आए हुए हैं और यहाँ पर बहुत ही अच्छे और कमाल के सीन्स उठाएंगे इंशाल्लाह। आप हमारे साथ जुड़ी रहिएगा क्योंकि हम इंशाल्लाह आज कुछ न कुछ यहाँ से कैप्चर करके ही जाएंगे। और जैसा कि आप देखें अभी हम इस जगह पे पहुँच चुके हैं और ये आप मेरे पीछे देख सकते हैं तमाम मनाज़र। और बहुत ही खूबसूरत सीन है और सुबह की सीनरी है। बहुत ही एक्साइटेड हूँ मैं। और ये हमारे साथ भाई हैं और ये हम यहाँ पर इस जगह पर पहुँच चुके हैं। और ये आप देख सकते हैं ये वो इलाका है, ये रीजन जजान का दाबी एक बहुत ही अच्छा इलाका जैसे कि हम अब यहाँ पौधों वाली और यहाँ दरख्त वगैरह यानी गन्नी जगह पर पहुँच चुके हैं। और ये यहाँ पे बहुत ही प्यारा जो है व्यू भी है और बहुत ही प्यारे प्यारे दरख्त और परिंदे वगैरह इंशाल्लाह आगे नज़र आएंगे। तो इंशाल्लाह फाइंड करेंगे, इंशाल्लाह अच्छे से अच्छा सीन इंशाल्लाह कैप्चर होगा। आए मैं आपको आगे थोड़ा सा व्यू दिखा दूँ। इस जगह पे थोड़े दरख्त वगैरह ज़्यादा हैं, थोड़ी झाड़ियाँ वगैरह हैं, तो इस वजह से जो है आप देख लें। अब हम बहुत ही घनी जगह पर पहुंच गए और यहाँ पे परिंदों की चहचहाट भी बहुत ज़्यादा है। तो इंशाल्लाह हमें उम्मीद है, अल्लाह पे भरोसा है, इंशाल्लाह अल्लाह ताला करम करेगा तो ज़रूर यहाँ पर कोई ना कोई हम सीन उठा ही लेंगे। ये जगह जहाँ चहचहाट होती है वहाँ ज़ाहिर सी बात है परिंदे भी होंगे। हमारे साथ रहिए और इंशाल्लाह हम आपको आज बहुत ही अच्छे व्यूज़ और अल्लाह ताला की जो बनाई हुई प्यारी प्यारे परिंदे और प्यारी चीज़ें हैं वो इंशाल्लाह आपको इस वीडियो में ज़रूर दिखाएंगे। मेरा इस वीडियो का मकसद बस कैप्चर करना खूबसूरती नेचर और परिंदे वगैरह जो अल्लाह ताला ने इतने खूबसूरत खूबसूरत बनाए हैं। और ये आज़ाद परिंदे